एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल सनशाइन लाइफ। मेरा नाम रिचा है एंड आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल एंड ग्रेट इन योर लाइफ। सो आज का टॉपिक शुरू करने से पहले आई जस्ट वांट टू थैंक every one of you for sharing so much of love and blessings, and who are yet to subscribe to my channel, I would request you to please subscribe to my channel. If you like my videos, do hit the like button and do comment, because आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. इट इनकरेजेस एंड मोटिवेट्स मी कि मैं ढेर सारी आपके लिए वीडियोस लेके आऊँ. सो आज का टॉपिक टॉडलर्स के लिए ही है. सो विच हु आर फ्रॉम द ईयर्स 1 to 4 year old. बेसिकली कि हम कोल्ड एंड कफ के दौरान अपने बच्चे को होम रेमेडीज से कैसे ट्रीट कर सकते हैं. फ्रॉम पास्ट 2 years ड्यू टू कोविड इट बिकम्स ऑल द मोर इम्पॉर्टेंट कि हम अपने बच्चे को वायरल इन्फेक्शन से बचा के रखें. एंड यू नो द होम रेमेडीज दैट आई एम गोइंग टू टेल यू, उससे बच्चों को बहुत ही आराम मिलता है. मैं अपनी डॉटर के लिए भी यही होम रेमेडीज यूज करती हूँ, उससे उसको बहुत ही फायदा मिलता है. बिफोर हॉपिंग ऑन टू द रेमेडीज, अगर आपके बच्चे को कोल्ड और कफ है और उसके साथ साथ उनको फीवर भी है, प्लीज डू सीक प्रोफेशनल मेडिकल एडवाइस. डू नॉट जस्ट रिलाई ऑन दीज रेमेडीज. सो लेट्स जस्ट बिगिन. सो माई रेमेडी 1 इज हाइड्रेशन. देखिए, हाइड्रेशन इज द की. ड्यूरिंग कॉमन कोल्ड एंड कफ इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने बच्चे को हाइड्रेटेड रखें. उसको थोड़ी थोड़ी देर में ल्यूकवार्म वाटर सिप करवाते रहें. देखिए, उनको लिक्विड देना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. आप किसी भी फॉर्म में उनको वो लिक्विड दे सकते हैं, बी इट यू नो जस्ट ल्यूकवार्म वाटर और मिक्स विद हनी, और you know in terms of fresh juices, or it could be you know soups. So you know it could be veg soup or a non-vegetarian soup. आप उनको किसी भी तरीके से आप उनको लिक्विड का इंटेक आपको ज़्यादा करना. जो उनके गले में इन्फ्लेशन है या खराश है वो उनके यूरिन के थ्रू वॉश आउट हो जाएगी. एंड हैविंग फ्रेश जूसेस एंड सूप विल डेफिनेटली रिवाइव देयर एनर्जी लॉस. Now moving on to my remedy 2. Remedy 2 is massage. Massage works wonders for children, and it is very important, not just for children but for adults also. Massage से बहुत ही फ़ायदा मिलता है during you know cold and cough. So मैं प्रेफर करती हूँ देसी घी मसाज. ठीक है, आप अपने बच्चे को थोड़ा सा देसी घी गर्म करके उनके गले में सर्कुलर मोशन में यहाँ पे मसाज कर सकते हैं. इससे उनको बहुत ही इंस्टेंट रिलीफ मिलता है. ठीक है, अब व्हेन वी वर यंग माय मदर ऑल्सो यूज टू मसाज आवर थ्रोट विद देसी घी. उससे बहुत ही हमें आराम मिलता था, एंड आई डू द सेम थिंग फॉर माई डॉटर ऑल्सो. सेकेंड वे ऑफ डूइंग इज यूजिंग अ मिक्सचर ऑफ सरसों का तेल, अजवाइन एंड गार्लिक. देखिए, गार्लिक एक ऐसी चीज़ है जिससे आपका अगर सोर थ्रोट है और नाक बंद है तो उससे बहुत ही हेल्प मिलती है. उसकी स्मेल की नाक जो है वो खुल जाती है. तो इसलिए आप ये मिक्सचर बना के रख सकते हैं. सो ये मिक्सचर बनाने के लिए आपको जो सरसों के तेल को आप अपने पॉट में डाल लीजिए. आप उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए, एंड उसके अंदर गार्लिक को डाल लीजिए. अजवाइन के साथ उसको अच्छे से गर्म कर लीजिए. जब वो हल्का सा ठंडा हो जाए उसको आप एक बॉटल में भर के रख सकते हैं, एंड इट कुड बी यूज्ड मल्टीपल टाइम्स. सो ऑल्सो फॉर इंस्टेंट रिलीफ आप उसके यू नो चेस्ट पे, नेक पे एंड बैक पे अच्छे से मसाज कर देंगे तो उसको बहुत ही आराम मिलेगा. एंड अनदर थिंग इज आप उसके हाथ और पैर की तलियों पे भी मसाज कर, बच्चे को बहुत ही आराम मिलेगा. 3 इज गिविंग देम हॉट मिल्क. सो आप उनको टर्मरिक मिल्क दे सकते हो, हल्दी वाला दूध दे सकते हो. दूध को अच्छे से बॉईल कर लें, उसमें 1/2 टीस्पून हल्दी डाल के मिक्स करके आप अपने बच्चे को पिलाएं रात को सोने से पहले. उसको बहुत ही आराम. आप उसको हर रोज़ पिला सकते हैं ये दूध. इसके यू नो हल्दी के अगेन इट हैज़ एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज एंड इट हैज़ प्रॉपर्टीज टू फाइट विद वायरल. सो नाउ माई सेकेंड फॉर्म ऑफ मिल्क दैट आई गिव टू शाइन ड्यूरिंग कॉमन कोल्ड एंड कफ इज बिनाफ्शा, तुलसी एंड जिंजर. सो मैं ये तीनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके अच्छे से बॉईल करके इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को शाइन को ये दूध देती हूँ मैं, और उससे उसको बहुत ही आराम मिलता है. बिनाफ्शा अगेन इज अ यू नो आयुर्वेदिक हर्ब जिसकी एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज उसको, जिससे बच्चे को बहुत ही आराम मिलता है. मकस बिल्टअप होता है बच्चे के गले में, वो क्लियर कर दे. सोर थ्रोट है और सोलन ग्लैंड्स है, वो भी उससे क्योर हो जाते हैं. So now it has antiseptic, anti-inflammatory properties, और respiratory tract को वो clear करता है. इससे बच्चे का metabolism भी increase होता है. So you can use. My next remedy is giving them honey. So you can take 1 tablespoon of honey and add little bit of ginger to it, and you can give it to your child. उनको आप 3 to 5 times during the day लिक करवा सकते हैं, and it is a very good medicine. You can give it to your child. उनको इससे भी
काफ़ी फ़ायदा मिलता है. So my next, so just remember, please don't give honey to the children who are less than 1 year, because इससे उनका stomach upset हो सकता है and even food poisoning भी वो create कर सकता है. So my next remedy is steam. अगर आपके बच्चे का nose बंद हो गया है and they are facing a little bit of breathing issues due to mucus being collected in the nose, तो आप उनको steam से treat कर सकते हैं. You can probably just turn on the hot shower and let the steam build up inside the washroom, and you can take there and be there with your child for some time. And also another way of doing it is कि आप एक किसी भी यूटेंसिल में आप hot water करके रख लीजिए and उसके अंदर थोड़ी सी विक्स डाल लीजिए, and you can give that, you can make your child smell through that, smell the steam. So इससे आपके बच्चे को बहुत ही फायदा मिलेगा. So these are the basic home remedies that I do with Shine, and उससे and Shine को इन सब रेमेडी से बहुत ही फ़र्क मिलता है, बहुत ही आराम मिलता है, बहुत कंफर्ट मिलता है. And I hope this also give an immediate relief to your child during cold, cough and sore throat. So these are the remedies that I use. Thank you so much for watching, and I would request, please subscribe to my channel, hit the like button. Thank you so much.